हेलो फ्रेंड्स, मैं माला श्रीवास्तव, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको खांसी और सर्दी के लिए रामबाण दवा बता रही हूँ। ये ऐसी दवा है जो कम पैसों और कम मेहनत में ही आपको कई बीमारियों से बचाता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये हर घर में मौजूद है, चाहे शहर हो या गांव। ये मेरा खुद का प्रयोग किया हुआ दवा है। ये वीडियो आप पूरा देखें। अगर कहीं भी आप स्किप करेंगे तो इससे आपको ही घाटा होगा। तो चले अब जानते हैं ये दवा है क्या। यहाँ मैं 200 ग्राम अदरक ली हूँ। आप अपनी इच्छा अनुसार जितना लेना चाहे ले सकते हैं और इसमें लगने वाले सामान भी आप उसी के अकॉर्डिंग लें। तो चले अब देखें इसे बनाते कैसे हैं। सबसे पहले अदरक को अच्छी तरह धोकर सुखा ली हूँ, यानी इसका पानी साफ कर ली हूँ। अब इसे अच्छी तरह छीलकर इसका पीसेज काट ली हूँ। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। यहाँ मैं थोड़ी सी अदरक को कद्दूकस कर ले रही हूँ। अगर आप छोटे बच्चे के लिए बना रहे हो तो इसे कद्दूकस या ग्राइंड करके बनाएं ताकि बच्चे को खाने में आसान हो। लेकिन मैं यहाँ छोटे छोटे पीसेस कर रही हूँ क्योंकि मेरे घर में सब बड़े हैं। अब चले देखें इसे बनाते कैसे हैं। अब मैं एक ओखल में 10-12 गोल मिर्च, जिसे काली मिर्च कहते हैं, ली हूँ। इसके साथ हरी इलायची 5 ली हूँ और दालचीनी का टुकड़ा 5-6 छोटा छोटा ली हूँ। इन सभी मसालों को दरदरा कूट ली हूँ। अब गैस पर कढ़ाई गर्म करके उसमें 1 बड़ा चम्मच घी डाल दे रही हूँ। अब घी गर्म हो गया है। अब इसमें कटे हुए अदरक के टुकड़े डाल रही हूँ। अब इसे अच्छी तरह फ्राई कर ले रही हूँ। अदरक के कई सारे गुण होते हैं। अदरक नॉन एलर्जिक होता है। इसमें विटामिन ए, सी, बी और ई पाया जाता है। इसमें पोटाशियम, मैग्नीशियम, सिलिकॉन, आयरन, जिंक अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिससे हमारे शरीर स्वस्थ रहता है। इसलिए अदरक आप हर रोज खाएं। अदरक खांसी के लिए रामबाण का काम करता है। अदरक को हनी के साथ खाने से भी खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाता है। अदरक को सेंधा नमक के साथ खाने से भी भूख लगता है और अपच की बीमारी ठीक हो जाता है। ये कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। ये मोटापा को भी कंट्रोल करता है। अदरक और घी को खाने से हड्डियां मजबूत होती है। ये शुगर के मरीज के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। ये ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन करता है। अदरक ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, चाहे लो ब्लड प्रेशर हो या हाई। अदरक के जूस से ब्लड पतला होता है। इससे रक्त प्रवाह सही तरह से चलता है। अस्थमा में अदरक के रस में मेथी और शहद मिलाकर रोज पीने से मरीज को जल्द ही आराम मिलता है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कैंसर जैसे बीमारी से बचाता है। अदरक के प्रयोग से सर्दियों में कोल्ड और फ्लू जैसे बीमारियों से बचा जा सकता है। अदरक अब फ्राई हो गया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में 1 छोटी चम्मच घी डालकर 1 कटोरी गुड़ डाल दे रही हूँ। गुड़ 150 ग्राम है। इसके छोटे छोटे टुकड़े कर ली हूँ जो पकने में आसान हो जाएगा।
गुड़ का चाशनी गाढ़ा हो, इसके लिए इसमें 4 चम्मच चीनी डाल देती हूँ। अब इसे अच्छी तरह पका लेती हूँ। अब देखिए इसमें झाग आने लगा। अब इसमें आधी छोटी चम्मच काला नमक और आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक और कूटे हुए मसाले सभी डाल दे रही हूँ। अब इसे अच्छी तरह मिला दे रही हूँ। अब इसमें फ्राई अदरक डालकर अच्छी तरह मिला लेती हूँ। गैस को स्लो टू मीडियम रखें ताकि चाशनी अदरक को अच्छी तरह एब्जॉर्ब करे। अब चाशनी में अदरक को 5-7 मिनट तक पकाना है। अब यहाँ देखिए इसका चाशनी तैयार है। चाशनी बाद में गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए इसी टाइम इसे उतार लें। अब गैस बंद कर लें। अब इसे एक कटोरी में निकाल लेते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर इसे कई महीने तक रख सकते हैं। ध्यान रहे इसे पानी हाथ से बिल्कुल नहीं छूना है, नहीं तो ये खराब हो जाएगा। अब चले इसे खाते कैसे हैं मैं आपको बता रही हूँ। रात को खाना खाने के बाद सोते समय जो बड़े हैं वो 1 चम्मच और छोटे बच्चे आधी चम्मच गर्म पानी के साथ लेंगे। आप चाहे तो इसे दिन में 2 बार भी खा सकते हैं। वैसे एक रात में ही आपको इसका असर दिख जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आप भी इसे जल्द से जल्द बनाएंगे और आप अपने और अपने परिवार वालों का विशेष ख्याल रखेंगे। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।